सो गाइस, ये है MX PDU पावर डिस्ट्रीब्यूशन यूनिट, जो कि लाइव वोल्टेज डिस्प्ले के साथ आता है। आप देख सकते हो हमारे पास दो टाइप के सॉकेट्स अवेलेबल है। सो गाइस, ये है यूनिवर्सल सॉकेट्स 6 एम्पियर्स और ये सब है यूनिवर्सल सॉकेट्स 16 एम्पियर। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये PDU हेवी ड्यूटी 3 पिन मेंस कॉर्ड के साथ आता है। यहाँ पे आप देख सकते हो बिल्ट इन फ्यूज़ इसमें है। LED इंडिकेटर दिए गए हैं जो कि ऑटो डिटेक्ट करते हैं आपके वायर कनेक्शन को। यहाँ पे आप देख सकते हो लाइव वोल्टेज डिस्प्ले इसमें दिया है और ये सब यूनिवर्सल सॉकेट्स इसमें दिए गए हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो ब्रैकेट दिया है इसमें और दोनों साइड पे। यहाँ पे भी आप देख सकते हो। और आपको वॉल माउंट करना है और रैक माउंट करना है, उसके लिए ये एल्यूमिनियम बॉडी के साथ आता है, आप देख सकते हो। हमारे पास काफ़ी वाइड रेंज में ये PDU अवेलेबल है, आप देख सकते हो सारे मॉडल। तो चलिए गाइस, इसे कनेक्ट कर लेते हैं। आप देख सकते हो ग्रीन इंडिकेटर ऑन है, मतलब ये परफेक्ट है। इसका वोल्टेज भी आप देख सकते हो, लाइव वोल्टेज दिखा रहा है आपको। सो गाइस, ये PDU आप सर्वर रूम्स, ऑफिसेज या आपके घर पे भी इसका यूज़ कर सकते हो।